तीन कंडीशन हमारे पास बनती है, बी स्क्वायर माइनस फोर ए सी इज ग्रेटर देन जीरो, बी स्क्वायर माइनस फोर ए सी इज इक्वल टू जीरो, और बी स्क्वायर माइनस फोर ए सी लेस देन जीरो। जब बी स्क्वायर माइनस फोर ए सी ग्रेटर देन जीरो होगा तो ये कंडीशन हमारी क्या कहलाती है, रियल रूट्स की होती है। और बी इज इक्वल बी स्क्वायर माइनस फोर ए सी इज इक्वल टू जीरो होगा तो ये रियल रूट्स होंगे एंड इक्वल होंगे, यहाँ रियल रूट्स होंगे और डिफरेंट होंगे। और बी स्क्वायर माइनस फोर ए सी जब जीरो से कम होते हैं तो क्या होता है, इमेजिनरी बनते हैं, इमेजिनरी रूट्स होते हैं।